आप जानते हैं आसमान में बादलों के बीच उड़ते हुए एरोप्लेन पे अगर बिजली गिर जाए तो क्या होगा? क्या प्लेन में आग लग जाएंगी? क्योंकि धरती पर किसी भी चीज पर बिजली गिरते ही वो राख हो जाती है। ऐसे में हवाई जहाज पर बिजली गिरती है तो उसमें बैठे हुए यात्रियों का क्या होता होगा? चलिए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दे दोस्तों, एक एरोप्लेन यात्रियों को लेकर 40,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ता है, लेकिन काफी बार प्लेन पर बिजली भी गिर जाती है, फिर भी प्लेन और सभी यात्री सुरक्षित बच जाते हैं। आखिर ऐसा कैसे होता है? तो दोस्तों, प्लेन को ऐसे डिजाइन किया जाता है जिस पर बिजली का कोई असर नहीं होता। इसका बाहरी ढांचा पूरी तरह एल्यूमिनियम से बना होता है, जिससे बिजली ऊपरी सतह से टकराकर गुजर जाती है। ऐसे में प्लेन को हल्का झटका जरूर लगता है, लेकिन अंदर बैठे यात्रियों को कुछ नहीं होता। गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।